पता है मैं अपने बच्चे के लिए क्या करती थी, खास तौर पे जब छोटे थे, मुझे किसी ने बड़ा अच्छा टोटका बताया था। जो नॉर्मल टीस्पून चम्मच है, उसको हल्का सा चूल्हे पे गरम कर लिया तो वो गरम हो गया। उसके बाद अदरक को लेके आधा किया, उसको कचोके लगाया और उसके अंदर से ना रस टपका लिया। हमने भी रस टपका के वो आ गया टीस्पून पे, जो कि ऑलरेडी गरम था। उसके अंदर जरा सी काली मिर्च, जरा सा शहद मिलाया और वो बिल्कुल जो छोटा बच्चा इन्फेंट, उसको हमने पिला दिया। उससे वो खांसता था, 3 वॉमिट में सारी निकल जाती थी। बाहर जो मैं रेशा जमा हुआ होता था सीने में, और जो जिसकी वजह से वो दूध नहीं पी रहा होता था, गए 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 हर वक्त, वो ये 2 से 3 दफा पिलाने में बाहर साफ। तो वो जो बैठ के आप इंतजार कर रहे होते हैं ना कि अच्छा जी अब असर होगा, अब असर, उससे बच्चे की सेहत भी गिरती है।